अरे बच्चों देखो, यहाँ पे हल्कू इस ट्रक में बैठकर कहाँ जा रहा है बच्चों? चलो हम पूछते हैं बच्चों, चलो बोला हल्कू को पूछते हैं। ए भाई हल्कू, कहाँ जा रहे हो? अरे मैं एक जा रहा हूँ घूमने, जो कि बहुत दिन हो गया मैं घर में बैठा बैठा बोर हो चुका हूँ और अपने जानवरों के लिए चारा भी ले डालूंगा। मैं सोच लिया हूँ कि आज घूमते घूमते थोड़ा टहल लेता हूँ आज। चलो ड्राइवर, हम थोड़ा घूमते हैं। कितना मजा आ रहा है बच्चों, देखो मैं इस ट्रक में बैठकर काफी मजा ले रहा हूँ बच्चों। चलो आगे घूमो, चलो बच्चों। ये और ये क्या बच्चों, सामने देखो बच्चों, ये हल्कों की गाड़ी यहाँ पे फंस चुकी है बच्चों। अब उससे तो ये गाड़ी तो निकल भी नहीं रहा है। देखो बच्चों, हल्कों का इतना भारी वजन, और सामने क्या बच्चों, इतना बड़ा गड्ढा। चल बच्चों हल्कों को पूछते हैं। अरे हल्कू भाई, उस साइड में देखो तो इतना बड़ा गड्ढा है, और ये देखो, और इस साइड में स्पाइडरमैन भी साइड में बैठे हुए हैं। पर क्या कर रहे होंगे बच्चों? अरे यहाँ पर तो स्पाइडरमैन भी है, और यहाँ पे 2 पेड़, और यहाँ पे गड्ढा। ये कौन सा रहस्य है? देखो बच्चों, मैं आज इस गड्ढा है और क्यों गड्ढा है, इस स्पाइडरमैन को पूछते हैं। चलो बच्चों पास में चलते, चलो ड्राइवर पास में चलो। स्पाइडरमैन, आप यहाँ पे क्या कर रहे हो? और ये गड्ढा किस टाइप का गड्ढा है, हमें बताइए, हमें जानना है इस गड्ढे के बारे में। अरे ऐसी बात है क्या? तो चलो मैं आपको बताता हूँ कि इस गड्ढे की रखवाली मैं क्यों कर रहा हूँ। हाँ जल्दी बताओ, हमारे पास टाइम नहीं है, क्योंकि हमारे छोटे छोटे जानवर वहाँ पर राह देख रहे होंगे, उसे खाना भी दिलाना है, हमको चारा खिलाना है। छोटे छोटे जानवर हैं हमारे पूरे। अरे ऐसी बात है क्या? मेरे पास एक तरकीब है, आपके जो छोटे छोटे जानवर है उसे मैं 2 मिनट में बड़ा कर सकता हूँ। आप जाने तो भाई जल्दी बताओ, क्योंकि हमारे जानवर बहुत छोटे भी हैं, और आप कैसी बातें कर रहे हो कि ये छोटे जानवर। हाँ हल्कू, मैं हमारे पास ये गड्ढा दिख रहा है ना आपको साइड में, जो यहाँ पे बहुत बड़ा गड्ढा है, वो हमारा रहस्यमय गड्ढा है, जो कि इसमें जो भी जानवर डालो वो झट से बड़ा हो जाता है। आपको देखना है, इस गड्ढे में आपके जानवर डालो एक एक करके और उसे बड़ा कर लो। ऐसी बात है क्या? फिर ठीक है, मैं थोड़ी देर में लाता हूँ अपने सभी जानवरों को। आप यहीं पर रहना और मुझे गड्ढे की थोड़ी जांच करना है। अरे ये कितना बड़ा गड्ढा है। अरे मैं तो नहीं घुस, मैं गिर जाऊंगा तो मैं साला छोटा हो जाऊंगा। अब मेरे तो जानवर छोटे छोटे हैं, नहीं तो मैं भी छोटा हो जाऊंगा, तो क्या मजा आएगा। चलो यहाँ से चलो। अरे हल्कू, तू यहाँ से जल्दी जल्दी ला, नहीं तो हमारा टाइम खत्म हो जाएगा। हमारे हल्कू समझ गए? अरे हाँ मैं अब भी आता हूँ अपने ट्रक में बैठकर। ठीक है, अब भी आता हूँ। चलो ड्राइवर। अरे वाह, पहुंच गए हम। देखो बच्चों, हमारे छोटे छोटे जानवर। अरे हल्कू उधर जा। Are you ready? ये अरे जानवरों, मैं आपको एक खुशखबरी दिलाने वाला हूँ, क्योंकि आप 2 मिनट में बड़े हो जाओगे। हमें एक तरकीब सूझी हुई है। इस ट्रक में एक एक बैठकर चलना होगा मेरे साथ। आपको एक गड्ढे में डालूंगा और आप 2 मिनट में बड़े हो जाओगे। वाह, ऐसी बात है क्या? चलो पहले कौन आएगा? सबसे पहले जेब्रा को ले जाते हैं। चलो बच्चों, सबसे पहले जेब्रा को ले जाते हैं। ए जेब्रा, तू सबसे पहले बैठ जा, ठीक है? चलो ड्राइवर, गाड़ी को पलटा लो। जेब्रा को बिठा लेते हैं। चलो बच्चों, जेब्रा सबसे पहले आप बैठो। देख बच्चों, इस जेब्रे को बिठा दिए हैं। इस तरफ ले जाओ।
बड़ा चीज। अरे बच्चे देखो, हम इससे को उतार देते हैं। चल बच्चे। वाह! अरे जानवर, ए जानवर, तू यहाँ से छलांग मार दे, यानी कि इस गड्ढे में तू यहाँ से छलांग मार, तू 2 मिनट में बड़ा हो जाएगा। ऐसी बात है कि चल मैं छलांग मार देता हूँ। हाँ मैं जा रहा हूँ। वाह, कितना मजा आ रहा है मेरे को गड्ढे में उतरने पर। ये क्या? अरे मेरा छोटा पिल्लू तो इतना बड़ा कैसे हो गया? अरे अरे स्पाइडरमैन कहाँ हो? हाँ बताओ भाई। अरे मेरा तो छोटा सा ज़ेब्रा इतना बड़ा हो गया। अरे हाँ, मैंने बोला क्या आपका ज़ेब्रा 1 मिनट में भी 2 मिनट में बड़ा हो जाएगा? मैंने बोला क्या? आपकी सच बात है कि नहीं? हाँ भाई हाँ स्पाइडरमैन, आपने सचमुच कर दिया। चलो मैं फटफट अपने जानवरों को ला लेता हूँ जल्दी और उन्हें ही बड़ा कर लेता हूँ, क्योंकि मेरे पास भी अब मात्र 2 घंटा है। चलो इसे निकाल लेते। अरे कितना बड़ा हो गया हूँ मैं तो छोटा सा था, इतना बड़ा हो गया मैं। वाह, चलो मैं चलता हूँ। अरे ये तो गाड़ी में भी नहीं समा रहा है। तुम्हारा जानवर तो इस गाड़ी में छोटा दिख रहा था। हाँ अब ये देखो, अब गाड़ी से भी बड़ा हो गया है तुम्हारा जानवर। हाँ भाई हाँ, बहुत अच्छी बात है। चलो ड्राइवर, इसे चलो ले जाते हैं पीछे। अरे देखो तो, अरे हमारा दोस्त देखो कितना बड़ा हो गया है। ये देखो ये गाड़ी से उतर रहा है। अरे दोस्तों देखो, मैं आपसे बड़ा दिख रहा हूँ क्या नहीं? आप मेरे से छोटे थे, यानी कि आपके बराबर था मैं। अब देखो मैं उस चमत्कारी गड्ढा के कारण मैं कितना बड़ा हो गया हूँ। चलो मैं यहाँ पे साइड में खड़ा रहता हूँ, आप जाओ इस ट्रक में बैठकर। ठीक है दोस्त, मैं जा रहा हूँ लोमड़ी। वाह कितना मजा, मैं भी बड़ा हो जाऊंगा, मैं भी उस ज़ेब्रे की तरह बड़ा होऊंगा। चलो ड्राइवर। वाह मैं भी यहाँ पे उतर गया हूँ। अरे लोमड़ी, तुम यहाँ से छलांग मार दे, तू भी यहाँ से सबसे बड़ी हो जाएंगी। ठीक है, तू भी बड़ी हो जाएंगी। ठीक है स्पाइडर भाई, मैं यहाँ से छलांग मारती हूँ। अरे भाई ये क्या चमत्कार, ये तो लोमड़ी भी बड़ी हो गई। अरे वाह, मैं तो आज बहुत खुश हूँ। स्पाइडरमैन आप धन्यवाद। क्यों नहीं भाई, क्यों मेरा गड्ढा चमत्कार है क्या नहीं? हाँ भाई हाँ स्पाइडरमैन, चलो मैं अगले जानवर को लाता हूँ। वाह अपने घर आ गई। अरे दोस्तों देखो देखो तो, इतना बड़ा लोमड़ी, हमारा दोस्त के इतने बड़े बड़े हो गए हैं। हमारी बारी कब आएगी? अच्छा रहे लोमड़ी। और देखो ज़ेब्रा, ये देखो बच्चों, ये लाइन से कितने बड़े बड़े दिख रहे हैं। अब इनके साथ वाले देखो बच्चों, ये छोटे ही हैं। चलो इनको ही बड़े करते हैं। चलो बच्चों। देखो बच्चों, ये ट्रक में शेर भी आ चुका है बच्चों। बाघ को भी हम बड़ा कर लेते हैं बच्चों। ये उतर गया है, इसे भी हम डाल देते हैं नीचे। अब देखो बच्चों, वो भी 2 मिनट में हो जाएगा बड़ा। बच्चों देखो कितना बड़ा जानवर बन चुका है वो बाघ। अब उससे तो डर लग गया है बच्चों। देखो बच्चों इतना बड़ा जानवर। देखो स्पाइडरमैन क्या बोल रहा है। अरे हल्कू देखा, ये तुम्हारा बाघ तो काफी बड़ा दिख रहा है, डरावना। अरे हाँ भाई हाँ, वो तो बचपन से ही था, बट बहुत डरा रहा था मेरे को। ऐसी बात है, चलो उसे भी निकाल लेता हूँ। अरे मैं तो बहुत बड़ा हो चुका हूँ, मैं तो एक एक कर निपटा डालूंगा मैं।
अरे भाई पहले चले तो जा। चलो इसे भी उतार देते हैं बच्चों। देखो बच्चों गाय भी उतर चुकी हैं, इसको भी गड्ढे में डाल लेते हैं। देखो बच्चों वो भी अब बड़ी हो जाएंगी। आओ कितनी बड़ी गाय हो चुकी है बच्चों, देखो यहाँ पर तो काफी बड़ी गाय हो चुकी है बच्चों। चलो बच्चों हम हल्कू को बताते हैं। अरे हल्कू भाई देखो तो कितनी बड़ी गाय है, कितनी नाच रही है बच्चों देखो। चलो इसे भी बिठा देते ट्रक में। चलो ड्राइवर रिवर्स में लो। वाह ये भी हाथी भी आ चुका है। वाह मैं तो इतना बड़ा हो चुका हूँ जो कि इस गोडाउन में नहीं समा रहा हूँ मैं। चलो अब शेर की बारी है, ले जाते हैं। चलो वाह और देखो बच्चों ये शेर और शेरनी, पहले तो शेर और चीता दोनों को ले जाते हैं बच्चे। चलो देखो बच्चों वो दोनों जानवरों को उतार देते हैं। देखो बच्चों दोनों जानवर उतर चुके हैं और दोनों जानवर जाने के लिए तैयार हैं। अरे ये दो जानवर कैसे, वहां पर तो एक ही जानवर जा सकता है। अरे भाई कुछ नहीं होता ना, चले जाओ। ये देखो बच्चों दोनों जानवर यहाँ पे चले गए हैं। देखो बच्चों चलो इनको भी बड़ा कर लेते हैं। देखिए बच्चों एक ही जानवर बड़ा हो चुका है बच्चों, इसमें कुछ गड़बड़ हुआ होगा बच्चों। ये क्या, हाँ मेरे को पता चल गया, जो कि ये टाइम से होता है, क्योंकि हमने दो जानवर डाले थे। यहाँ पे तो बड़े बड़े दो जानवर है बच्चों, देखो शेर और बाघिन यानी कि चीता, ये काफी बड़े बड़े हो चुके हैं बच्चों जानवर। इनको भी निकाल लेते हैं। चलो मतलब बच्चों अभी शेरनी तो काफी बड़ी हो चुकी है बच्चों, ये देखो काफी बड़े बड़े जानवर हो चुके हैं बच्चों। इस गड्ढे का कमाल, इस जादुई गड्ढे का कमाल। ये देखो बच्चों गड्ढे को बाहर निकाल लेते बच्चों। ये देखो कितने बड़े बड़े जानवर हो चुके हैं बच्चों। अरे भाई स्पाइडरमैन धन्यवाद, मेरे इस बड़े छोटे जानवरों को बड़े करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अरे भाई मेरा तो फर्ज है, ये दोस्ती का फर्ज निभाना पड़ता है ना। चलो बच्चों हम चलते हैं। अरे देखो गोडाउन पहुंच चुका है। अरे भाई दोस्तों देखो हमारा भी शेर आ गया है, इसे उतार लेते हैं। देखो इतने बड़े बड़े जानवर हो चुके हैं अपने। चलो अब क्या बारी है, चीता की बारी है। वो तो आ रही होगी दौड़ते हुए, जाऊंगी। देखो बच्चों ये तो दौड़ते हुए आ गई हैं। अरे मेरे देखो हमारी, ये देखो बच्चों ये सभी जानवर है जो कि इस कुछ ही पल में बड़े हो गए हैं। पहले छोटे छोटे थे, अब काफी बड़े बड़े हो चुके हैं बच्चों। देखो